अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू एमएस कंप्यूटर। एमएस कंप्यूटर में खुशामदीद कहते हैं जनाब सबको। मेरी तरफ से एमएस कंप्यूटर की तरफ से आप लोगों को गुज़िश्ता ईद मुबारक जनाब। तो फाइनली आज हमारा फर्स्ट वर्किंग डे है। तो आज फर्स्ट वर्किंग डे में हमारे पास एक भाई आए हैं सरगोदा से। ज़रा कैमरा शायद थे थंबनेल में, तो आपने उनकी तस्वीर देखी होगी, लेकिन ज़रा कैमरा शायद थे तो उन्होंने कहा कि मैं वीडियो में नहीं आऊँगा, तो इसलिए आप खुद ही बनाए वीडियो। तो मैंने खुद ही वीडियो बनाने का इरादा किया। तो उन्होंने हमसे वीडियो कंप्यूटर रेडी करवाया। ये सरगोदा से आए हैं, तो उन्होंने क्या क्या, ये हमारी यूट्यूब वीडियोस भी देखते हैं, तो इन्होंने क्या क्या स्पेक्स लगाई हैं कंप्यूटर में, उसके बारे में बात करते हैं। तो जनाब सबसे पहले इसके अंदर जो प्रोसेसर लगा है वो Ryzen 5 5600X है। न्यू प्रोसेसर हमने चिप लगाई है। A520 मदरबोर्ड लगाया है। A520 है मदरबोर्ड, क्वाइट डिसेंट मदरबोर्ड, बजट फ्रेंडली मदरबोर्ड है और इस प्रोसेसर के साथ में बिल्कुल ठीक मदरबोर्ड है। उसके साथ साथ हमने जो रैम लगाई है 16 GB पहले इरादा था इनका बनाने का, 16 GB रैम, तो इन्होंने 32 GB रैम करवा ली बाद में। 16 की दो लगवा ली रैम, 3200 mAh वाली रैम लगवाई है। स्टोरेज की बात करें तो स्टोरेज के अंदर 128 GB की SSD लगाई है, न्यू यूज SSD, लेकिन न्यू कंडीशन में SSD थी। और 1 TB की Seagate की हार्ड डिस्क लगाई है 12 क्यूटा वाली, वो भी 100% हेल्थ के साथ ही, वो भी स्लाइटली यूज है, लेकिन वो उसकी कंडीशन बिल्कुल नहीं हुआ है वो। उसके बाद जो हम नेक्स्ट चीज जो हमने लगवाई है उसके अंदर आते हैं ग्राफिक्स कार्ड की तरफ। वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट जो है ग्राफिक्स कार्ड, हमने RTX 5060 लगाया है फ्रॉम कलरफुल बैटल AX। वेरी डिसेंट ग्राफिक्स कार्ड, चेक कर सकते हैं। इसमें यहाँ पे LED लाइट भी चल रही है, बहुत ही प्यारा ग्राफिक्स कार्ड है। तो मुझे तो बहुत पसंद आया भाई। DDR7 वाला ग्राफिक्स कार्ड है, लेटेस्ट है, और बॉक्स पैक ग्राफिक्स कार्ड है, लेटेस्ट सीरीज का ग्राफिक्स कार्ड है, और क्या चाहिए। तो जिन्होंने 1080p तरह की गेमिंग करनी है तो वो उसके लिए बहुत ज्यादा कमाल ये मशीन होने वाली है। तो जनाब इसके अलावा उसके बाद ग्राफिक्स कार्ड बहुत अच्छा है। इसके बाद जो ये भी हमने बॉक्स पैक लगाया, सारी चीजें इसमें न्यू ही है, चंद एक चीजों के अलावा जो आपको मेंशन कर दी है। उसके बाद जो हमने इसके अंदर चीज लगाई है, अल्लाह आपका भला करे, केसिंग के बाद पावर सप्लाई लगाई है। अगर अच्छी चीज, सारी अच्छी चीजें हो तो पावर सप्लाई अच्छी ना हो तो भाई उस पर कॉम्प्रोमाइज बिल्कुल नहीं करना चाहिए। पावर सप्लाई पे आपका पूरा कंप्यूटर डिपेंड करता है। तो पावर सप्लाई हमने फुली मॉड्यूलर पावर सप्लाई फ्रॉम एसर लगाई है, 650 वाट की 80+ ब्रॉन्ज वाली पावर सप्लाई। ये हमने काफी बिल्ड्स के अंदर लगा के दी है। इतनी अच्छी पावर सप्लाई है तो यार हम कोशिश करते हैं यही पावर सप्लाई लगाएं। इस तरह हमारा जो है ना सिस्टम बहुत अच्छा चला है। ये काफी डिसेंट पावर सप्लाई है ओवरऑल, ठीक है। तो हमने ये लगा रहे हैं तो कस्टमर भी बड़े खुश हैं, हम भी बड़े खुश हैं, ठीक है। केबलों का झंझट नहीं होता फुली मॉड्यूलर होने की वजह से। प्रोसेसर के ऊपर हमने एक कूलर लगाया फ्रोजर कंपनी का, जनाब 4 हीट पाइप्स वाला कूलर है। ये हमने कूलर इसके अंदर लगाया, और साथ ही साथ हमने इस मशीन केसिंग की बात करें तो जरा करीब आ जाए, जरा केसिंग दिखा देते हैं पूरी, जरा केसिंग को दिखाएं। केसिंग हमने एल्काइल गया फ्रॉम क्लोजर 3 RGB फैन है इसके अंदर, ठीक है जी। और आप देख सकते हैं क्वाइट डिसेंट केसिंग, ठीक है जी, क्वाइट डिसेंट केसिंग। जरा इधर से भी आके दिखाएं, ठीक है जी। और व्हाइट कलर का इसके साथ जो है वो लगा हुआ है, कूलर लगा हुआ है, वो भी बहुत प्यारा लग रहा है ओवरऑल, ठीक है जी। और इसके साथ 3 हेरल्स भी ऐड किए हैं, जो कि कीबोर्ड है जिसका मॉडल है फ्रॉम ओला है FZ058, ये मॉडल है। और साथ में फ्रोजर का एक ओला ही का S80, ये ट्रांसपेरेंट लेवल का ये है माउस है, जिसके अंदर RGB भी चलती है और सारी की सारी मशीनरी अंदर ट्रांसपेरेंट नजर आ रही होती है। तो ये तमाम की तमाम चीजें, और ये दोनों चीजें में बॉक्स पैक ही है। ये तमाम की तमाम चीजें जनाब 2,80,000 रुपीज में इस वक्त जो कि हालात चल रहे हैं बहुत एक्सपेंसिव हुई चीजें, तो हमने फिर भी कोशिश की इनको बेस्ट से बेस्ट डिस्काउंट देने की, ठीक है। हमारे वीडियोस को भी देखते हैं तो हमने अपनी तरफ से बेस्ट डिस्काउंट देने की कोशिश की है। 2,80,000 रुपए की जनाब की पूरी बिल्ड रेडी हुई है। तो अगर आपको इस तरह की बिल्ड रेडी करवानी है तो MS कंप्यूटर पे फिजिकली विजिट कर, जैसे ये सरगोदा से हमारे पास है, फिजिकली विजिट किया इन्होंने और हमसे चीज परचेज की। इसके अलावा अगर आपको किसी और शहर में हमसे चीज मंगवानी है तो कोई मसले की बात नहीं, हमसे मंगवा सकते हैं। मैं आपको उसका तरीका बता देता हूँ। हमारा व्हाट्सएप नंबर है 034547695353, हमारा व्हाट्सएप नंबर है, इस पर रब्ता कर लें, सारा एक्सप्लेन कर दूंगा मैं आपको, मैं खुद ही डील करता हूँ। नंबर भी, और इसके अलावा आपको एड्रेस भी शॉप का फिजिकल और लोकेशन भी, सारी चीजें डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएंगी, वहां जाके भी देख सकते हैं। तो जनाब इतनी सी मुख्तलिफ से वीडियो बनानी है सो दैट आपको आइडिया हो जाए कि आजकल के हिसाब से 2,80,000 रुपए में किस तरह की चीज बन सकती है। तो बेस्ट ऑफ द बेस्ट पॉसिबल चीज है वो हमने बनाकर दिखाई है, तो इंशाल्लाह ताला बहुत अच्छी रहने वाली है बिल्ड। तो अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक जरूर किया करें, ये मैं बार बार कहता हूँ, लाइक जरूर किया करें, और कमेंट भी जरूर किया करें। आपकी तमाम कमेंट्स हम पढ़ते हैं, उन तमाम कमेंट्स का जवाब देते हैं। शायद ही कोई कमेंट मिस होती हो भाई, तो अगर मिस हो है तो उसके लिए एडवांस में माजरत है।
तो हमें जनाब इजाज़त दें, आज के इतना ही। अल्लाह।